अरे बच्चों, ये देखो, ये फॉर्च्यूनर है। और पता है ये फॉर्च्यूनर किसकी है? अरे बच्चों, ये फॉर्च्यूनर तो विधायक जी की है। बच्चों, आज विधायक जी की गाड़ी के व्हील देखो, कोई खोल के लेके चला गया। अरे इन व्हील को ढूंढने का काम बच्चों हमारे मिनी ट्रैक्टर्स को मिला है। बच्चों, जंगल में ले गए चोर इनके व्हील को। बच्चों, हम जंगल जा रहे हैं व्हील को ढूंढने के लिए। चलो ड्राइवर, चलो। ओ नो, रुको रुको HMT ट्रैक्टर, अरे बैक लो। बच्चों देखो देखो, HMT ट्रैक्टर की देखो ट्रॉली निकल गई। जो देखो ट्रॉली को फिक्स कर दिया। चलो ड्राइवर। अरे ड्राइवर, ये देखो। अरे अरे बच्चों, हम तो बच्चों विधायक जी की गाड़ी के व्हील ढूंढने जा रहे थे। अरे ये देखो, ये हमें स्कूटी मिली है। अरे ये तो बड़े बड़े व्हील के ऊपर रखी हुई थी। अरे बच्चों, बड़े बड़े व्हील किसके हैं? अरे लगता है विधायक जी की गाड़ी के हैं होंगे। पर बच्चों, विधायक जी की गाड़ी तो इतनी बड़ी है ही नहीं। चलो ट्रॉली में रख लेते हैं। ओ ड्राइवर, चलो। अरे ड्राइवर, यहाँ क्यों रुक गई? अरे बच्चों देखो, ड्राइवरों को ये क्या दिख गया? अरे अरे, ये क्या है? बड़े बड़े व्हील। अरे बच्चों, ये क्या है? कौन सी गाड़ी है? अरे ये देखो बच्चों, ये गाड़ी तो चैन से लटकी हुई है। और इसके ऊपर देखो कितनी सुंदर गाड़ी रखी हुई है। अरे ये तो मोनिस्टर कार है। बच्चों, मोनिस्टर कार को हम यहाँ पे ट्रैक्टर गाड़ी में रख देते हैं। अरे चलो चलो, पहले हम इस बड़ी गाड़ी को नीचे उतारते हैं। ये देखो बच्चों, अरे ये देखो। अरे अरे बच्चों, इतनी बड़ी गाड़ी। ये देखो। अरे बच्चों, इतनी बड़ी गाड़ी को किसने लटका रखा था? अरे देखो, इसके व्हील नहीं है। और ये ऐसी बड़ी बड़ी व्हील देखो देखो, ट्रैक्टर हमारी ट्रॉली में रखी हुई है। अरे बच्चों, ये तो विधायक जी की गाड़ी के व्हील नहीं है, ये तो इस बड़ी थार गाड़ी के व्हील हैं। चलो बच्चों, इनको मैजिक से फिक्स कर देते हैं। ये देखो, 1 2 3। अरे ये देखो बच्चों, बड़ी वाली थार गाड़ी के मैजिक से व्हील को फिक्स कर दिया। चलो ड्राइवर। अरे अरे मोनिस्टर कार, तुम्हारे व्हील तो बिल्कुल ठीक है। चलो तुम यहाँ इस गाड़ी के पास खड़ी हो जाओ और हम आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर, चलो ड्राइवर। अरे ड्राइवर, फिर से रुक गए तुम तो। अरे देखो देखो। अरे बच्चों, ये क्या है? चलो हम देखते हैं कौन सी गाड़ी है। अरे ये तो देखो पंखुड़ियाँ लग रही है। देखो देखो, इसकी भी पंखुड़ियाँ हैं। अरे बच्चों, चलो चलो, मिट्टी को पहले हटाते हैं, बाद में तो पता चलेगा बच्चों क्या है इसमें। अरे ये देखो बच्चों, कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है। अरे ये देखो बच्चों। चलो चलो बच्चों, ये हेलीकॉप्टर तो बिल्कुल ठीक है और इसको हम यहाँ खड़ा कर देते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, ये क्या है? अरे बच्चों, अरे अरे ये देखो। अरे बच्चों, यहाँ पे एक और एरोप्लेन है। ये देखो बच्चों, चलो इसको बाहर निकालते हैं। अरे अरे, इसके तो बाहर निकालने के चक्कर में देखो इसकी पंखुड़ियाँ खुल गई। चलो बच्चों, इसको फिक्स कर देते हैं। अरे बच्चों देखो, हमारा दूसरा एरोप्लेन। अरे हमने तो गलती से उसको हेलीकॉप्टर बना दिया। बाय बच्चों, आगे चलते हैं। ये देखो। अरे देखो, रुको रुको ट्रैक्टर के ड्राइवर, ये क्या हो रहा है? अरे बच्चों, ये देखो। अरे अरे, यहाँ तो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। ये देखो बच्चों, ये क्या हो रहा है यहाँ पर? अरे अरे, लगता है विधायक जी की गाड़ी के व्हील हमें यहीं पे मिलेंगे। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो ट्रक गाड़ी है। अरे चलो इसको यहाँ खड़ा करते हैं। अरे देखो देखो, ये ट्रक गाड़ी अभी अभी गिर गई यहाँ से। ये देखो। अरे बच्चों, ये ट्रक गाड़ियाँ, इतनी सारी ट्रक गाड़ियाँ यहाँ क्या कर रही हैं?
अरे अरे बच्चों, ये देखो बच्चों, ये इतनी सारे व्हील वाली कौन सी गाड़ियां हैं। चलो बच्चों, इसको नीचे उतारते हैं। अरे ये देखो, अरे बच्चों, ये क्लीन सिटी को क्लीन करने वाला डंपर है। ये देखो बच्चों, कितना बड़ा है। अरे लगता है आज तो हमारे सारे ट्रक्स की जोरदार भिड़ंत हुई है। ये देखो बच्चों, एक और ट्रक गाड़ी है। अरे अरे देखो, 1 2 3 4। अरे बच्चों, 4 ट्रक की भिड़ंत हो गई। बच्चों, ये तो बिल्कुल ठीक है। हम तो आगे विधायक जी की गाड़ी के व्हील ढूंढने जा रहे हैं। चलो ड्राइवर, चलो ड्राइवर। अरे रुको ड्राइवर, अरे ये क्या हो रहा है। अरे बच्चों, ये देखो बच्चों, ये तो 4x4 हमारी रूबिकॉन जीप है। बच्चों ये देखो कितनी सुंदर है, आगे से देखो। अरे ये क्या, इसके तो आगे के व्हील ही नहीं है। अरे बच्चों ये देखो, ये व्हील, ये गाड़ी तो व्हील के ऊपर ही रखी हुई थी। कितने सुंदर व्हील हैं। बच्चों लगता है जिन्होंने विधायक जी की गाड़ी के व्हील निकाल के लेके गए थे, उन्होंने ही इस गाड़ी के व्हील निकाले हैं। अरे बच्चों, गाड़ी भी कितनी गंदी हो गई। चलो बच्चों, व्हील हम फिक्स कर देते हैं, वरना ये गाड़ी कैसे जा पाएगी। बच्चों चलो बच्चों, व्हील एक और फिक्स कर देते हैं। ये देखो, अरे बच्चों, व्हील लगने के बाद में तो ये रूबिकॉन जीप कितनी सुंदर लग रही है। चलो आगे चलते हैं। अरे ये क्या झूल रहा है बच्चों। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो जॉन डियर ट्रैक्टर है। और जॉन डियर ट्रैक्टर बच्चों, ये किस में लटक रहा है। अरे ये देखो, अरे बच्चों, जॉन डियर ट्रैक्टर तो चोरों ने उसको तो चैन में लटका के अंदर लटका रखा था। अरे देखो, ये ट्रॉली बच्चों, अरे इसका एक व्हील कहाँ गया बच्चों। चलो ढूंढते हैं। देखो बच्चों, हमें हमारा दूसरा व्हील मिल गया था और हमने उसको फिक्स भी कर दिया। चलो जॉन डियर ट्रैक्टर को बिल्कुल ठीक कर देते हैं। ये देखो बच्चों, अरे आगे चलते हैं। अरे रुको ड्राइवर्स, ये देखो, हमें गड्ढा मिला है और गड्ढे में देखो पानी है। अरे बच्चों, ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है। अरे ये तो बच्चों मॉन्स्टर कार है। कितनी सुंदर कार है। बच्चों बेचारे को गड्ढे से निकाल देते हैं। अरे देखो, अरे पानी में टेम्पो भी डूब गया। अरे बच्चों चलो टेम्पो को भी निकाल के किनारे पे खड़ा कर देते हैं। अरे ये देखो, अरे बच्चों, ये तो व्हील हमारी विधायक जी की गाड़ी के व्हील हैं। बच्चों हाथ तो चोरों ने बहुत ही ज्यादा परेशान कर दिया। चलो इन व्हील को ट्रॉली में रख लेते हैं और हम विधायक जी की गाड़ी के पास चलते हैं। चलो ड्राइवर। अरे रुकोगे ड्राइवर। अरे देखो विधायक जी की गाड़ी तो हमें यहाँ पर मिल गई। अरे बच्चों चलो विधायक जी की गाड़ी के व्हील हमें मिल चुके हैं। ये रे। अरे बच्चों चलो व्हील को फिक्स कर देते हैं। 1 2 3। अरे ये देखो, मैजिक से तो विधायक जी की गाड़ी के व्हील कितनी जल्दी लग गए। ये देखो। बाय बच्चों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।